अगर आपको या आपके जान पहचान के किसी को भी बहुत तेज खांसी होती है, मानो उसकी हालत वाली हो जाती है, तो घबराइए नहीं। इसका सटीक इलाज स्वर्गीय राजीव दीक्षित जी ने दिया है। उन्होंने बताया है कि कितनी भी खतरनाक खांसी क्यों ना हो, आपको बस इतना करना है कि अदरक के छोटे से टुकड़े को आग में हल्का सा भूनकर उसका छिलका निकालकर उस पर हल्दी पाउडर लगाकर फिर उसे मुंह में लेके हल्का हल्का चूसना है और उससे कुछ देर बाद आपको पता भी नहीं चलेगा और आपकी खांसी गायब हो जाएगी। तो ये वीडियो उन लोगों को जरूर शेयर करें जो खांसी से परेशान हैं, और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।